Subscribe my channel and press the bell icon for more updates. हाय गाइस, कैसे आप लोग। दोस्तों, आज के वीडियो में एक नया चीज़ का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो ये वीडियो आप देखते रहिए, आगे जो है सब कुछ पता चल जाएगा। आज के इस वीडियो में जो है ये लॉजिटेक का एक माउस है, आपका वायरलेस माउस है। ये आपका B170 है, इस तरह से है। B170 है, आपको शायद दिख रहा है ये। तो ये माउस का जो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, तो आप ये वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए कि कैसा है नहीं है, ये सबका ओवरव्यू आपको देने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम जितेंद्र, आप देखते हैं हिंदी टेक्निक। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है आपका वो पीस जिसमें आपका देखिए यहाँ पे जो है आपका लॉजिटेक का यहाँ पे जो है आपका ब्रांड दिया हुआ है। यहाँ पे आपका ब्रांड, आपका जो मॉडल नेम है वो भी यहाँ पे आपका शो कर रहा है। देखिए B170, या भी आपका साइड में भी यहाँ पे दिखाई देगा B170। ठीक है, ये तो मैं बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ ये मॉडल को, बहुत दिन हो गया, लगभग आपका 4-5 महीना तो हो ही गया। यहाँ पे आपका प्राइस जो यहाँ पे शो किया है, आप देख सकते हैं 795 का जो इसमें प्राइस दिया हुआ है एक पीस का। ठीक है, तो जो भी होगा एनीवे, यहाँ पे कुछ और आता नहीं है। साइड में जो है जस्ट ऐसे इसका कुछ फ़ोटो वगैरह दिया हुआ है। तो जो भी हो यही है। चलिए बिना कुछ टाइम का जो इसका पैकेज के अंदर घुस जाते हैं। यहाँ पे और कुछ ज़्यादा है ही नहीं, मेड इन चाइना लिखा हुआ है यहाँ पे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। नहीं, इतना तो ये आ नहीं रहा है। तो जो भी हो आपका फ़ोटो में इसमें दिखा देगा। तो ये मेड इन चाइना इसमें लिखा हुआ है। तो चलिए इसको फटाफट जो है ओपन कर लेते हैं। इसको मैं यूज़ किया इसीलिए जो आपका सील ऑलरेडी कट किया हुआ है, और इसको जो मैं कोशिश किया ओरिजिनल के जैसे जो लगा देने का, ऐसे जो मैं ट्राई किया था। ठीक है, इसका अंदर में एक यूज़र गाइड मिलता है जिसमें आपका बताया गया कैसे क्या करना होता है, नहीं करना होता है। ये सब एक जस्ट यूज़र गाइड है। और ये क्या है, ये आपका चाइनीज़, इंग्लिश, बहुत सारा लैंग्वेज में कुछ सेफ्टी, कंप्लायंस एंड वारंटी इन्फॉर्मेशन इसमें दिया हुआ है। ठीक, तो ये सब फिलहाल हम लोग हटा देते हैं। अभी जो है यहाँ पे ये आ गया हम लोग का माउस का पीस। देखिए ये है जो हम लोग का माउस, ये टोटली वायरलेस है। ये सब हटा देते हैं अभी। तो अब इसका साइज़ जो आप देख सकते हैं, जैसे मेरा देखिए, मैं ऐसा अभी बहुत सारा माउस का क्या होता है, ये जो आपका साइज़ है ना, ये साइज़ आपका छोटा होता है, मतलब बहुत ही जो स्लिम होता है। तो ये स्लिम होने से क्या है, आप जब भी ज़्यादा देर तक काम करेंगे, ना, तो आपका जो है ये जो रिस्ट में जो आपका प्रॉब्लम होता है। तो इसलिए ये काफ़ी अच्छा है, थोड़ा हैंडी है। और इसका अंदर में जो है आप देखिए, ये जो है आपका ऑप्टिकल लेज़र नहीं है इसमें, ठीक है ना। और ये जो है यहाँ पे ऑन कर देने से देखिए इसमें बैटरी है, इसमें सिंगल बैटरी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। बस यही एक सिंगल बैटरी है। ठीक है, ये इसके साथ ही दिया था। इसमें बताया गया कि एक बैटरी जो है लगभग आपका 12 महीना चलेगा, मतलब 1 साल तक ये चल सकता है। इसके अंदर में कुछ इसमें डिटेल्स दिया हुआ है, कुछ 1.5 वोल्ट का जो है 30 एम, क्या क्या लिखा है मुझे तो सब कुछ पता भी नहीं है इतना। तो जो भी हो एनीवे, ये डाल देते हैं। ये जो आपका एडाप्टर है, इसका एडाप्टर निकाल लेते हैं यहाँ पे, और इसको जो है फिर से लगा देते हैं। उसके बाद इसको अगर ऑन करेंगे तो देखिए ऑन कर दिया, लेकिन इसमें जो है कुछ भी लाइट नहीं आया। ठीक है ना, ये लाइट आपका आएगा नहीं, क्योंकि ये आपका ऑन कर देने से आपका लाइट नहीं आएगा। ये अच्छा चीज़ है काफ़ी, क्योंकि ये लाइट जो है बहुत ही आँखों में इफेक्ट करता है। तो ये आप रखिएगा, ठीक है, थोड़ा सा भी ऊंचा कीजिएगा तो लाइट जो है बाहर से भागेगा। और इसका एक नेगेटिव भी है, अगर लाइट नहीं रहेगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि कब ऑन है कब ऑफ है। ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखना चाहिए। तो चलिए अभी जो है इसको सिस्टम में लगाते हैं, सिस्टम में लगा के देखते हैं कैसे जो है इसमें प्रोसेस होता है, कैसा जो ये काम कर रहा है। ठीक है जी हाँ दोस्तों, तो देखिए अभी जो है ये सिस्टम हम लोग ओपन कर रहे हैं। हो गया ओपन। अभी इसको जो है हम लोग लगा दिया, यहाँ पे एडाप्टर को जो हम लोग यहाँ पे लगा दिया, ये ऑटोमेटिक ऑन हो गया। तो अभी देखिए इसको जो हम लोग ऑन करके रखते थे, ठीक है ना, पहले से। तो देखिए यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, नहीं कर रहा है। जी हाँ, तो ये ओपन हो गया। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरा जो कर्सर है आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो देखिए कैसा जो है सब कुछ काम कर रहा है। तो बहुत ही फास्ट है, मतलब मेरे लिए तो बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, ये माउस अगर आपको अच्छा लगेगा तो नीचे जो है मैं इसका लिंक दे चुका हूँ,
आप वहाँ पे जाके जो इसको परचेस कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बेटर पीस है, आप उसको आराम से यूज़ कीजिए, मेरा गारंटी लीजिए, बहुत ही अच्छा है। मैं इसको लगभग 7 महीना से यूज़ कर रहा हूँ, तो आप इसको यूज़ करके बताइए कैसा लगेगा नहीं लगेगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर नया कोई सवाल हो या फिर सुझाव हो तो नीचे कमेंट में लिखना मत भूलिएगा। फिर मिलूंगा कोई दूसरा ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय।